दिस इज़ विशाल शाह। मेरा ट्रैवलिंग बहुत रहता है और इसकी वजह से मेरे को ज़ुकाम सर्दी रहती है। काफ़ी दिक्कतें आती हैं। पर अभी मेरी लाइफस्टाइल के अंदर मैंने एक ऐड कर दिया है नेचुरोपैथ हर्बल टी, जिससे मेरे को काफ़ी राहत मिलती है और कम दिनों के में वो मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। नेचुरोपैथ बाय डॉक्टर मंशाली। I would definitely recommend to please visit her clinic, as I can assure you, you can get 100% result from her medicines. Thank you.